हाय फ्रेंड, आज हम टीवी का सॉकेट लीड सॉकेट अगर ख़राब हो गया तो उसको कैसे चेंज करते हैं उसके बारे में हम आज जानकारी देंगे। ये हमारा टीवी का सॉकेट है, इससे टीवी चल नहीं रही है। अब हमें इसको चेंज करना है। इसमें 4 प्रकार के वायर होते हैं, एक ब्लैक, रेड, वाइट एंड येलो। और जो ब्लैक वायर होता है वो कॉमन होता है, और जो रेड, वाइट और येलो होता है वो एक एक सॉकेट में जुड़ा होता है। इसमें 3 सॉकेट होती हैं, तीनों में रेड, जैसे कि ये देखिए, ये रेड जुड़ा है, वाइट जुड़ा है और येलो जुड़ा है। इस प्रकार ये जुड़े रहते हैं। आइए अब हम इसको चेंज करने के लिए कैसे करते हैं। इसको हमने देखिए एक नई सॉकेट लाई है हमने मार्केट से, इसको हमने चेंज किया। पहले ट्राई करने के लिए हमने जंपर वायर को कनेक्ट करके हमने इसको कनेक्ट किया है, और अब देखेंगे कि हमारी टीवी चल रही कि नहीं। इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि इसका कनेक्शन कैसे किया है। इसका कनेक्शन करने के लिए ये है हमारा 2 नंबर वायर। ये 2 नंबर वायर है। देखिए ये जो ब्लैक वायर आया ना, इसका ये ब्लैक वायर से हमने इसका कनेक्शन कर दिया। जो प्रिंटेड कोड है ये 2 नंबर का वायर, 2 नंबर का वायर ये कॉमन होता है। ये तीनों सॉकेट में, जो ये 3 सॉकेट दिख रहे हैं, ये तीनों सॉकेट में ये ब्लैक वाला वायर कनेक्ट होगा। वो भी किस वाली टर्मिनल, बाहरी वाली टर्मिनल में। बाहरी वाली टर्मिनल में हम तीनों वजहों में ये 2 नंबर के ब्लैक वायर कनेक्ट कर दिया है। अब आता है हमारा रेड, वाइट और येलो। तो रेड, वाइट, येलो हम तीनों सॉकेट में के अंदर वाली टर्मिनल में रेड, वाइट और येलो का जम्पर वायर कनेक्ट कर दिया। यहाँ से हमने लिया है येलो, वाइट और रेड, ये तीनों कनेक्ट कर दिया। कनेक्ट करने के पश्चात अब हम देखेंगे, कनेक्ट करने के पश्चात हम देखेंगे कि टीवी चल रही है कि नहीं चल रही है। प्लग लगाते हैं हम टीवी का। अब देखिए हम टीवी चालू हो गया है। अब टीवी का हमने प्लग लगा दिया। अब टीवी थोड़ी देर में स्टार्ट होने वाली है, ये देखिए, और हमारी टीवी चलने लगी इस प्रकार से। ये टीवी चलने लगी। अब प्लग हम निकाल देते हैं। इस प्रकार ये सॉकेट हमारे इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आ जाती है। आईडी वीडियो की प्रॉब्लम आ जाती है, ऑडियो की प्रॉब्लम आ जाती है, वीडियो की प्रॉब्लम और साउंड की प्रॉब्लम। कभी कभी होता है कि हमारी जो पिक्चर आती है ना वो साफ़ नहीं आती है, और कभी कभी जो आवाज़ आती है वो भी साफ़ नहीं आती, किरकिराने लगती है। उसकी ये समस्या से हमारे पास प्रॉब्लम क्या थी कि आवाज़ नहीं आती थी। आवाज़ आती थी तो कभी कभी वो पिक्चर नहीं आती थी तो हिलाना पड़ता था ये लीड को बार बार घुमाना पड़ता था, ये करना पड़ता था। ऐसे करते करते ये ख़राब हो गई। ख़राब होने के बाद हमने इसको खोला और खोल के इसको चेंज कर दिया, और आसानी से टीवी चलने लगी। इस प्रकार आप घर पर ही टीवी को रिपेयर कर सकते हैं।